अरे फाइटर आए थे तीनों सर, 3 कलर मेरे में क्लास लेना अभी कलर देगा ये अपना उड़ते देखा था उन्होंने मेरा एक कलर छोड़ेगा। किधर आया रे मेरे को तो नजर नहीं आया ये सामने आ रहे सब बादल के पास। चश्मा लगा हुआ था। कैसे चश्मा चढ़ा हां वो दे वो फेंक रहा है ना ये धुआं। कलर फेंक रहा है, फुल फेंक रहा है। तो ब्लैक दिखा रहा है धुआं क्या है? ये धुआं है। अच्छा प्रैक्टिस वो कर रहे हैं क्या? प्रैक्टिस क्या कर रहे हैं? ये कर करेगा वो कर रहा ये सिंगल ये ऊपर जाएगा, खड़ा यहाँ पे आके ना ऊपर चढ़ा हो है आगे ऐसे खड़ा होगा राफेल होगा, राफेल। वो चढ़ गया